See, this is how you should be doing the newspaper. For example, take the today's newspaper out, and it's hardly it will go, it is going to take 1 hour from your side. सबसे पहले द इन्फोग्राफिक दैट चंद्रयान 2 दिस शुड बी बाय हार्ट जीएसएलवी रॉकेट ब्लास्टेड ऑफ फ्रॉम द श्रीहरिकोटा सेंटर एक्सेट्रा एंड सेफली प्लेस चंद्रयान इन द एक्स वाई जेड ऑर्बिट सो यू शुड नो व्हाट इज जीएसएलवी राइट सो कितने सैटेलाइट लॉन्चिंग है इंडिया के जीएसएलवी पीएसएलवी तो इसके बारे में थोड़ा बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन निकाल लो कि विच इज पीएसएलवी इन विच ऑर्बिट ये एक ही बार करना पड़ता है बिकॉज द सेम थिंग्स विल बी कमिंग अगेन एंड अगेन एंड देन यू विल बी सेविंग द टाइम इसका ऑर्बिट क्या है देन फ्रॉम वेयर दिस इज लॉन्च्ड जनरली फ्रॉम वेयर दिस इज लॉन्च्ड दैट इज फॉर विच सैटेलाइट्स दिस अगेन फॉर विच सैटेलाइट्स कम्युनिकेशन है तो किस में एंड देन लास्टली Which is cryogenic? GSLV is cryogenic. So what do you mean by cryogenic technology and kitne temperature pe and what is used? So it is minus. ये सब पता होना चाहिए प्रीलिम्स के लिए कौन से डिग्रीज ऑफ टेम्परेचर के लिए कितने टेम्परेचर के लिए हार्डली एक बार अब आपको पता ही है चंद्रयान 2 के ऊपर 10 दिन न्यूज आएगी So you are saving the time. Then you can just go through the news important. Second from here is that China, Russia and the US are the only other nations which have sent the mission to the moon. And Chandrayaan will be the, this will be the year's third bid. Pahle kaun se, which has successfully landed? China ka. Israel ka failure. And then India will be, we'll see whether on the, which date? August of? September? 7th, whether we will land or not. Are we landing on the bright side of the moon or the dark side? South pole. We are landing on the south pole of the moon. So this should be by heart. That is, we are going to land on the south pole of the moon. China ka kaun sa mission hai? That is the Chang'e mission, etc. Agar itna bhi karoge, and if you do only GS very properly, matlab jo bhi class chal raha hai, other than that daily newspaper analysis and optional, और अगर टाइम अभी कम लग रहा है तो ओनली डेली न्यूज़पेपर एनालिसिस दिस बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन एंड द ऑप्शनल यू आर गोइंग टू क्लियर द प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन यू विल कवर सफिशियंट अमाउंट ऑफ टाइम फॉर एग्जांपल अब द नेक्स्ट न्यूज इज कर्नाटका ट्रस्ट वोट पुट ऑफ अगेन आई एम नॉट गोइंग टू आस्क यू टू रीड दैट आर्टिकल फाइन बट ओपन द लक्ष्मीकांत फाइन लुक एट द नो कॉन्फिडेंस मोशन इन द असेंबली लुक एट द नो कॉन्फिडेंस मोशन इन द स्टेट्स इन द सेंट्रल लेजिस्लेचर एंड इन द असेंबली कहाँ पे आ सकता है वेदर इट इज मैंशनड इन द रूल्स ऑफ लोकसभा राज्यसभा और वेदर इट इज एन इनोवेशन ऑफ इंडिया ऑब्वियसली इट कैनॉट बी इनोवेशन ऑफ इंडिया बिकॉज वी हैव टेकन दिस फॉर्म फ्रॉम द यू के वेदर इट इज मैंशनड इन द कॉन्स्टिट्यूशन और नॉट सो नो कॉन्फिडेंस मोशन इज इट मैंशनड इन द कॉन्स्टिट्यूशन नो एंड वेयर इट कैन बी इंट्रोड्यूस्ड इन राज्यसभा और ओनली इन लोकसभा in the legislative assembly yeah even in the legislative council so obviously in the legislative assembly and council fir aapko lakshmikant mein ek chart dikhega no confidence motion versus one more motion is there so censor motion so you compare that ye ho gaya that part of a lakshmikant governor abhi aaj nahi bataunga aaj itna karo kal main governor agar if it comes the role of the governor the article of the governor etc And see, article UPSC नहीं पूछती. This is the biggest myth. This year itself, there has been a straightforward article in the preliminary examination. Then next is diluting RTI Act to impact daily fight against the corruption. That is come to the editorial regarding the RTI Act, and that is the editorial. You should be doing it very properly. Take GS also very seriously, bring the atlas, otherwise optional ka likhne ka chance tabhi aayega once you clear the prelims, right? So RTI Act and this is the topic that should be done for the main. See, kya hai ye? This has this been passed properly? No, this bill has not been passed. So jo cheeze pass nahi hui hai, they will never come in the preliminary examination.
प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में जो चीज़ें पास हुई है वो आएगा. बट वॉट आर द इम्प्लीकेशंस ऑफ द डायल्यूटिंग द आरटीआई एक्ट, डू इट प्रॉपरली, दैट इज फ्रॉम द इसमें कैसे पढ़ना होता है एडिटोरियल. जस्ट टेक आउट, जनरेट सम पॉइंट्स, अंडरलाइन द एडिटोरियल, जनरेट सम पॉइंट्स इन दैट, पॉइंट नंबर वन, पॉइंट नंबर टू. इस एडिटोरियल में देर इज इनफ फैक्चुअल डेटा, काटो और चिपका दो आपके बुक में. डू इट ऑन द डेली बेसिस, डेट वाइज, सब्जेक्ट वाइज बहुत टीडियस हो जाता है. दिखने में तो इट लुक्स वेरी गुड कि पॉलिटी का एक रजिस्टर, ज्योग्राफी का एक रजिस्टर, पेपर थ्री का एक रजिस्टर, बट यू वॉन्ट बी एबल टू डू दैट ऑन द रेगुलर बेसिस. सो डू इट ऑन द डेली बेसिस. आफ्टर दैट, एट द एंड ऑफ द मंथ आई विल टेल यू हाउ टू देन सेपरेट दिस इन टू डिफरेंट रजिस्टर्स. द ओनली थिंग इज पेजेस शुड बी सच दैट यू कैन इजिली टीयर ऑफ देम एंड पुट इट इन द फाइल. हाँ, पॉइंट वाइज बना के लिखा करेगा. देखो, जब हम, मैं मतलब आंसर तो ऑब्वियसली ऐसे आएगा नहीं, आंसर विल ऑब्वियसली कम इन पॉइंट्स बिकॉज यू आर गोइंग टू स्टडी दैट एंड देन रिप्रोड्यूस इट. रिप्रोडक्शन में पैराग्राफ वॉन्ट बी एबल, बट वॉट आई एम सेइंग, इफ यू लाइक एनी पैराग्राफ एंड यू वॉन्ट टू नोट इट डाउन, सो इंस्टेड ऑफ राइटिंग एंड वेस्टिंग द टाइम, उस पैराग्राफ को काटो, चिपका दो, फिर उसमें से पॉइंट्स जनरेट करो. याद कैसे रहेगा कि इस पैराग्राफ में ये पॉइंट है कि इट इज़ रिमूविंग, इट इज़ मेकिंग द सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन डिपेंडेंट अपॉन द यूनियन गवर्नमेंट एंड देयर फोर, सेकेंड, ही विल बी एट द मर्सी ऑफ द यूनियन गवर्नमेंट, थर्ड, ही देयर विल बी नो वॉट यू कैन से बाय देयर वॉन्ट बी वॉट इज ही विल बी नॉट अ फेयर प्लेइंग फील्ड नहीं होगा, सो ही मे टेक द साइड्स ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट, मतलब इंडिपेंडेंट ऑफ ऑफिस वॉन्ट बी इंश्योर्ड. ठीक है, फिर बाद में प्रिलिम जब आप करोगे लक्ष्मीकांत, जब मैं आके असाइनमेंट्स दूंगा तो आपको देखना, आप देखोगे कि सीईसी, देन यूपीएससी का मेंबर्स, देन स्पीकर, दिस आर और द जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, इनकी सैलरी इज नॉट डिपेंडेंट अपॉन द सेंट्रल गवर्नमेंट, जस्ट लाइक सीआईसी, बट सीआईसी का ये सेंट्रल गवर्नमेंट चेंज करना चाह रही है. फाइन, सो बिकॉज उनकी सैलरी या टर्म्स ऑफ द ऑफिस, सैलरी तो बोलने की चीज है, इट इज बेसिकली द टर्म्स ऑफ द ऑफिस इज नॉट डिपेंडेंट अपॉन द सेंट्रल गवर्नमेंट, दे कैन टेक इंडिपेंडेंट डिसीजन विदाउट बींग अफ्रेड टू द सेंट्रल गवर्नमेंट. फाइन, बट सीआईसी भी पहले उस कैटेगरी में था, अब द गवर्नमेंट इज चेंजिंग दिस अमेंडमेंट एंड मेकिंग इट डिपेंडेंट, उसका सैलरी डिपेंडेंट अपॉन द सेंट्रल गवर्नमेंट. इसका मतलब क्या है, जो आदमी चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट को वो सीआईसी बनेगा, ही विल स्पीक द लैंग्वेज ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट. जो आरटीआई है अगेंस्ट मे बी सम काइंड ऑफ एन सेंट्रल गवर्नमेंट, तो वो आरटीआई हटा दिए जाएंगे, मे बी ऑपोजिशन पार्टीज के आरटीआई लेके आएंगे जिस स्टेट्स में है. सो दिस इज वॉट दिस, इसका लार्जर रोल है. बट ये भी टॉपिक डेवलप हो रहा है लाइक चंद्रयान, बट चंद्रयान में देर इज इनफ फैक्चुअल डेटा. दिस टॉपिक, जस्ट गो थ्रू इट टूडे, क्या करना चाहती है ये करो सेंट्रल गवर्नमेंट, एंड ओवर द पीरियड एक दो एडिटोरियल्स आएंगे ही, आई विल देन डिस्कस, आई विल टेल यू कौन से चैप्टर्स ऑफ द पॉलिटी के कर लो इसके साथ साथ, हाउ द इंडिपेंडेंट ऑफ द ऑफिस. सी, मोस्ट ऑफ यू हैव फेयर आइडिया ऑफ जीएस एक्सेप्ट टू थ्री पीपल, सो एंड एक्सेप्ट फॉर द जून बैच, बाकी के इसमें पॉलिटी हो भी चुका है, मे बैच में थोड़ा शुरू हुआ है, सो एटलीस्ट यू नो हाउ टू रीड द लक्ष्मीकांत. और अगर हुआ भी नहीं होगा इन एनी ऑफ द क्लासेस, देन रीड द लक्ष्मीकांत नाउ. वेन एवर एनी टीचर, इररिस्पेक्टिव ऑफ विच क्लास यू आर अटेंडिंग, विल डिस्कस दिस टॉपिक, वो कैच करना ईजी हो जाएगा फॉर यू पीपल. फाइन, देन गो बैक टू द पेज ऑफ स्टेट्स. स्टेट्स में पेज नंबर, सॉरी नेशन, पेज नंबर 9, देर इज अ आर्टिकल रिगार्डिंग ओरिसा रिन्यूज एफर्ट टू रिव्यू घड़ियाल पॉपुलेशन. फाइन, सो क्यों, कैसे, द फाइव रेप्टाइल्स, दैट इज द घड़ियाल विच इज अ फिश इटिंग क्रोकोडाइल. सबसे पहले उस आर्टिकल में थर्ड या फोर्थ लाइन पे यू गेट वन प्री का फैक्ट, दैट इज इट इज क्रिटिकली एंडेंजर्ड. फाइन, सेकेंडली यू गेट अनादर प्री का सम ऑफ द कंसेप्चुअल क्वेश्चन जो आ सकता है कि क्या इन सेतु कंजर्वेशन और एक्स सेतु कंजर्वेशन इज हेल्पफुल इन रिवाइविंग द पॉपुलेशन ऑफ क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज.
अब देर आर एक्स सेतु मीन्स आउटसाइड द फॉरेस्ट, इन सेतु मीन्स इनसाइड द फॉरेस्ट. सो हाउ डू यू कंजर्व द एनिमल आउटसाइड द फॉरेस्ट? इन जू, इन बॉटनिकल गार्डन्स, इन एक्वेरियम्स, इन सबको कंजर्व करके वंस देयर पॉपुलेशन इंक्रीजेस यू कैन सेंड देम इन द वाइल्ड. दिस हैज बीन डन इन दिस केस. फाइन, वेयर दे हैव बीन कंजर्व्ड, इन विच नेशनल पार्क, इन विच जू, द फेमस जू नंदनकन, कौन से स्टेट में है? ओरिसा. सो ये सेकेंड प्री का फैक्ट. एंड थर्ड, मे बी प्री के लिए नहीं बट फॉर योर ज्योग्राफी ऑप्शनल, विच गॉर्ज? सतकोसिया गॉर्ज इन ऑन रिवर महानदी. फाइन, and come to this last part of the same article. Orissa is the only state in India, jaise question aa raha hai aajkal, Orissa is the only state in India having three species, all three species, ghadiyal, magar and saltwater crocodile. Fine, so there are three. Those who don't know, ghadiyal is a fish eating crocodile, magar matlab magar much, fine, the normal crocodile, and the great saltwater crocodile is the largest crocodile in the world, which is also found in India, in Orissa, jahan pe the most important is the given in your this article, Bhitarkanika National Park. Mila Bhitarkanika? So that is famous for the saltwater crocodile. This is an good article. You read through this article, जो मैंने CIC का editorial बोला था. Then second, again mains के लिए interview पढ़ो. Interview में से कुछ कुछ point उठाओ. So on the page number 13, there is an interview that success in the water sector development depends upon Jan Andolan. देखो कुछ नहीं, it is the simple language कि people's participation is necessary for any successful program. इसको सिर्फ थोड़ा इस government के ministers ने या इस government ने अच्छा नाम दिया है, जन आंदोलन, जन क्रांति मिशन etc. So in the first question के answer में on the fifth or sixth line there are five pillars of the कंजर्वेशन ऑफ वाटर. मिनिस्टर के लैंग्वेज ही उठाओ आंसर लिखने के लिए. देर आर फाइव पिलर्स, रेन वाटर हार्वेस्टिंग, जुडिशियस यूज ऑफ वाटर, देन बाय द एग्री, देन यूज ऑफ टेक्नोलॉजी फॉर ग्राउंड वाटर रिचार्ज, उसके बाद रीयूज एंड रिसाइक्लेशन एंड अफॉरेस्टेशन. ये है पांच पिलर. जुडिशियस यूज बाय इंडिविजुअल एग्रीकल्चर इंडस्ट्री, एक ही पॉइंट है. फाइन, सो ये अगर ऐसे प्रॉपरली पॉइंट्स याद रखोगे वाटर कंजर्वेशन, देखो आंसर राइटिंग इन मेन्स इज ऑल अबाउट योर प्रेजेंटेशन. हाउ मेनी पीपल आर गोइंग टू फिल द फॉर्म? 10 lakhs. आउट ऑफ दिस 10 lakhs, 1 lakh और आई विल टेक स्टिल स्मॉलर फिगर, सब 50,000 सीरियस होते हैं. ऐसा नहीं कि 50,000 आर नॉट सीरियस, देन वाई ओनली 900 can make into the list? क्योंकि this 900 people गलतियां कम करते हैं. Fine, just वही फर्क है. All 50,000 people who are preparing here are serious. I am not saying everyone is serious, but out of 10 lakh, that is at least 50,000 are serious. Only 900 are making into the list. इसका one reason is presentation. That is in the answer regarding. This is how you can use for the presentation. Judicious use, rainwater harvesting, then recharge using technology or technology in the water. ये ऐसा diagram. And then you already have a points. एक बार ये diagram बन गया, 200 words तो इस diagram से ही आ जाएंगे. Rainwater harvesting कहाँ कहाँ कर सकते हो. Fine? So this is how point wise it should be. And this is how the newspaper should be read. Actually, जब आप ऐसे करते हो इट विल टेक 1-1.5 hours, बट इट विल बी बेटर देन फॉलोइंग एनी मैगजीन. कम टू द क्वेश्चन 2 इन द सेम सेकंड पैराग्राफ ऑफ द क्वेश्चन 2.
उसमें लिखा है इट इज़ नॉट ओनली अबाउट द पाइप वाटर सप्लाई, प्रायर टू दैट इज द सस्टेनेबिलिटी विच कैन बी अटेंड इन इंडिया बाय द ग्राउंड वाटर रिचार्ज ओनली, सेकेंड इज पाइप वाटर सप्लाई एंड थर्ड इज द ग्रेट वाटर डिस्पोजल एंड रीयूज. इस सब में आपको एक पॉइंट ढूंढना है कि ये ग्रे वाटर क्या है. वी वेर एक्सपेक्टिंग अ क्वेश्चन दिस ईयर इन द प्रिलिम्स बिकॉज इंडिया ने लास्ट ईयर बाय पॉलिसी वी मेड इन द पॉलिसी दैट इंडिया इज अ कंट्री विच इज गोइंग टू यूज ग्रे वाटर. सो वॉट इज अ ग्रे वाटर? देखो दो टाइप का वेस्ट वाटर है. वन इज ब्लैक वाटर जो टॉयलेट से निकलता है, जो जिसमें ह्यूमन का फीकल कंटेंट होता है, ह्यूमन का वेस्ट होता है, दैट इज नोन एज ब्लैक वाटर. बाकी का वाटर किचन से, सिंक्स में से, कूलर में से जो वेस्ट चला जा रहा है, द गवर्नमेंट इज थिंकिंग ऑफ री यूजिंग दैट वाटर, इवन द किचन का वाटर, बाय प्यूरिफाइंग. उस पानी को कहेंगे ग्रे वाटर. फाइन, ग्रे वाटर इज अ वेस्ट वाटर विदाउट ह्यूमन वेस्ट, ह्यूमन फीकल कंटेंट. ब्लैक वाटर इज अ वेस्ट वाटर विथ ह्यूमन फीकल कंटेंट. फाइन, इनफैक्ट हम अभी ब्लैक वाटर नहीं यूज कर रहे हैं, बट डेनमार्क और सब में पानी है, ब्लैक वाटर पीने के लिए भी यूज करते हैं. दे प्यूरिफाइड टू सच एन एक्सटेंट दैट इवन यू विल नॉट रियलाइज कि वो वाटर किसी के टॉयलेट में से आया था. राइट, सो दैट इज हाउ वाटर कंजर्वेशन इज बीइंग डन. क्वेश्चन नंबर थ्री का फर्स्ट पैराग्राफ में सिक्स और सेवेंथ लाइन, लेट ईच डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर मेक द प्लान फॉर इट्स डिस्ट्रिक्ट. मतलब आपको क्या पॉइंट है? गवर्नमेंट इज टॉकिंग अबाउट फाइव पिलर्स, गवर्नमेंट इज टॉकिंग अबाउट ग्री वाटर यूज, गवर्नमेंट इज टॉकिंग अबाउट डिसेंट्रलाइजेशन इन वाटर कंजर्वेशन एट डिस्ट्रिक्ट लेवल. देखो वर्ड्स यूज करने हैं. हमेशा किसी मिनिस्टर के इंटरव्यू कभी मत छोड़ना बिकॉज यूपीएससी डायरेक्टली विल फ्रेम द क्वेश्चन फ्रॉम देयर इन द मेंस जीएस. सेकेंडली अगर वही आंसर लिखोगे तो देश उस यूपीएससी जहां से फ्रेम करेगा क्वेश्चन वही पॉइंट्स मॉडल आंसर में देगा. UPSC supplies the model answer. So this क्या है? District collector plan बना रहा है, मतलब what is instead of state government, is it not decentralization? So decentralization should be a part. मेरे को तीन points मिल गए answer के लिए, water conservation के लिए. Five pillars, second grey water use, तीसरा decentralization of water planning and fourth बिना लिखे जन आंदोलन, that is public awareness. देखो हो गया 20 words का answer with subheadings, 200 words का answer with subheadings. बिकॉज इतना नॉलेज हो जाएगा ओवर द पीरियड ऑफ टाइम आपके पास, द प्रॉब्लम विल बी इन प्रेजेंटेशन. फाइन, यू ऑल आर इन दैट 50,000, आपको सिर्फ उस 900 में जाना है, दैट विल कम विथ आंसर राइटिंग. फोर्थ क्वेश्चन में कुछ खास का नहीं है, क्या कह रहा है, फंड्स नहीं है, गवर्नमेंट ऑब्वियसली कहेगा कि क्या ऐसे कुछ भी कहता है. सो एंड फोर्थ क्वेश्चन के आंसर में यू हैव प्रीवियसली बीन एन एग्रीकल्चर मिनिस्टर एंड हैव सेड दैट इंडिया हैज द मोस्ट इनएफिशियंट यूज ऑफ वाटर इन द टर्म्स ऑफ एग्रीकल्चर विथ 89% ऑफ द वाटर गोइंग इन टू दैट सेक्टर. सो दो फैक्ट्स मिल गए. विच सेक्टर यूजेस मैक्सिमम वाटर इन इंडिया? इंडस्ट्रियल सेक्टर, एग्रीकल्चर सेक्टर, हाउस होल्ड सेक्टर? विच सेक्टर यूजेस? ऐसे प्रिलिम्स में क्वेश्चन आएगा. विच सेक्टर यूजेस मैक्सिमम? एग्रीकल्चर. कितना? 89%. सोच के नहीं लगता, ऐसा लगता है इंडस्ट्रीज सबसे ज्यादा पानी यूज करती होगी. क्वेश्चन भी आई एम सेइंग विच ऑफ द फॉलोइंग सेक्टर यूजेस मैक्सिमम अमाउंट ऑफ वाटर? इंडस्ट्रियल सेक्टर, एग्रीकल्चर, हाउस होल्ड, ट्रांसपोर्टेशन? हम फिर प्रीलिम्स में दिमाग लगाते हैं, हाँ हाउस होल्ड में इतना लोग है इंडिया की तो ज्यादा पानी यूज करता होगा हर एक को नहाने के लिए वो सब. नहीं, इट इज एग्रीकल्चर. 89%. फाइन, सेकेंड दूसरा पॉइंट मिलता है कि इंडिया हैज वन ऑफ द लोएस्ट प्रोडक्टिविटी पर क्रॉप इन द टर्म्स ऑफ एग्रीकल्चर, मींस वी आर वेस्टिंग टू मच ऑफ वाटर. देखो उस इस पॉइंट में आंसर नहीं है, बट फोर्थ पॉइंट फॉर द आंसर या फोर्थ पॉइंट आई एम गोइंग टू राइट फॉर एनी वाटर कंजर्वेशन इज इंक्रीज वाटर यूज एफिशिएंसी फॉर एग्रीकल्चर. And how I am going to increase? By micro irrigation. That is
ड्रिप एंड स्प्रिंकल। एंड कौन सी स्कीम? प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, मोर क्रॉप पर ड्रॉप। एंड हेंस गवर्नमेंट हैज लॉन्च प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, मोर क्रॉप पर ड्रॉप। अब देखो, हिंदू ने एक क्वेश्चन पूछा है, आगे जाके इस पे आर्टिकल आने ही वाला है और इसके ऊपर क्वेश्चन भी आ सकता है। राइट नाउ वाटर इज इन विच लिस्ट? स्टेट लिस्ट। देयर इज अ डिमांड कि बिकॉज वाटर इज इन स्टेट लिस्ट एंड स्टेट इज नॉट प्रॉपरली डूइंग इट, शुड वाटर बी मूव्ड इन टू द कॉन्करेंट लिस्ट? जैसे एनवायरमेंट हैज बीन इन द कॉन्करेंट लिस्ट, अब जैसे एजुकेशन को डाल दिया कॉन्करेंट लिस्ट में, ताकि सेंट्रल गवर्नमेंट कैन ऑल्सो मेक प्लान्स। ये स्टोरी आगे जाके डेवलप होगी, बट एक साल में होने वाली है। फाइन, विच वन? डैम देखना पड़ेगा, विच लिस्ट। डैम्स विल बी इन द कॉन्करेंट लिस्ट। इतने फंड्स कहां से आएंगे डैम के लिए? स्टेट्स के पास नहीं होंगे। फाइन, बाकी के इस आर्टिकल में कुछ नहीं, गंगा क्लीनिंग पे वही वही बातें हैं। फाइन, अब टेल मी, एक नया टैक्स हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड, सुपर रिच टैक्स। उसका कोई रिलेशन है इंक्रीज इन द प्राइस ऑफ डॉलर्स के साथ और फॉल इन इंडियन रुपी के साथ? सुपर रिच टैक्स आया है नए बजट में, एक नया टैक्स आया है कि जिनकी इनकम विल बी अराउंड 5 करोड़, जिनका इनकम है 5 करोड़ प्लस या 5 करोड़, उनके ऊपर टैक्स सरचार्ज मिला के द टोटल टैक्स बिकम्स 48%, 42%। मीन्स आउट ऑफ दिस 5 करोड़ इनकम, 2.5 करोड़ तो टैक्स देंगे गवर्नमेंट को। सच काइंड ऑफ पीपल विल एग्जिट फ्रॉम द इंडियन मार्केट, सच काइंड ऑफ पीपल विल शो कि बिजनेस में लॉस हुआ है, इसलिए मार्केट डाउन जा रहा है। तो जैसा जैसे ऐसा टैक्स आएगा तो क्या चला जाएगा इंडियन में से? FDI नहीं, विच विल गो, टू टाइप्स ऑफ फॉरेन कम्स इन इंडिया, वन फॉर लॉन्ग टर्म FDI, सेकेंड फॉर शॉर्ट टर्म, एंड दैट इज नोन एज FII। सो इकोनॉमी के पेज पे किसका इंटरेस्ट रेट? किसका? बैंक ना, बट बैंक का इंटरेस्ट रेट अगर हाई रखोगे, इंटरेस्ट रेट अगर हाई रहा तो ये तो गवर्नमेंट की पॉलिसी नहीं ना, ये तो मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी दोनों अलग अलग है। इंटरेस्ट रेट इज RBI का मैटर, गवर्नमेंट कैन नॉट इंटरवीन। और अगर गवर्नमेंट ने भी कहा कि इंटरेस्ट रेट हाई है तो क्या हुआ? उर्जित पटेल ने भी रेजिग्नेशन दे दिया, वो RBI नहीं सुनता। और क्या होगा अगर इंटरेस्ट रेट हाई है? तो सारे लोग पैसा रखेंगे बैंक में, जब पैसा रखेंगे बैंक में तो मार्केट में से पैसा कम हो जाएगा, तो प्राइवेट कंपनीज को। तो ये एक्चुअली दिस इज अ रॉन्ग टैक्स इन द बजट, सुपर रिच टैक्स। बट ऐसे खुद की पॉलिसी को क्रिटिसाइज नहीं करेगा गवर्नमेंट, ये एक गलत ये है कि यू आर टैक्सिंग एक्सट्रीमली रिच पीपल जस्ट टू मेक श्योर दैट कि लोग कहे कि देखो गवर्नमेंट कितनी अच्छी है, बिकॉज इसके लॉन्ग टर्म नुकसान बहुत ज़्यादा है। सो इस आर्टिकल के ऊपर, आई डोंट नो, इन द सेम आर्टिकल, कम टू द इकोनॉमी पेज, दिस इज अ गुड आर्टिकल। इकोनॉमिक्स का आई विल शेयर इट विथ यू इन डिटेल, बिकॉज सबसे प्रॉब्लम क्या होता है कि इकोनॉमिक्स के कौन से आर्टिकल पढ़ने हैं वो पता नहीं होता है, बाकी का तो सब पता लग जाता है। सो इकोनॉमिक्स का जितने भी आर्टिकल्स दिख रहे हैं उसमें से सिर्फ एक आर्टिकल जो पढ़ना है वो है सेंसेक्स टैंक्स 300 पॉइंट्स, क्योंकि 3 वीक ग्लोबल मार्केट, फाइन, वीक अर्निंग्स इन द इंडियन इंडस्ट्रियल सेक्टर एंड अनएबेटेड सेलिंग्स बाय हॉट मनी और FII। इस साल भी क्वेश्चन आया था FII पे, फाइन, FII इज नोन एज एन हॉट मनी और शॉर्ट टर्म मनी, बिकॉज जब तक मार्केट इज गुड कोई अननोन इन्वेस्टर विल इन्वेस्ट इन इंडियन शेयर मार्केट, जैसे ही मार्केट इज बैड वो अननोन इन्वेस्टर विल सेल आउट। सो FII याद रखना, थोड़ा FII का बैकग्राउंड पढ़ के आना, मैं कल डिस्कस करूंगा आपके साथ इफ इट कम्स। टू थिंग्स आई विल डिस्कस, पी नोट्स एंड FII, ये दोनों रिलेटेड है टू दिस टॉपिक, पार्टिसिपेटरी नोट्स एंड FII।
एंड इफ यू रीड मिंट ऑल्सो, इफ यू रीड मिंट, अगर इफ यू डू नॉट रीड कोई प्रॉब्लम नहीं, इफ यू रीड द मिंट, आज फर्स्ट पेज ऑफ मिंट व्हाट क्वेश्चन दिया है, व्हाई द डिक्लाइनिंग सेक्स रेशियो ऑफ इंडिया इज कॉज फॉर वरी, पॉइंट वाइज उन्होंने आंसर ही दे दिया है. द मिंट सीरीज में ये आता है, why the declining sex ratio in India is the point for worry. This is what about the today's newspaper is. कितना टाइम लगेगा बताओ, 45 minutes. कितना फिल्टर आउट किया, ऐसे धीरे धीरे यू विल डेवलप द नैक ऑफ फिल्टरिंग आउट. बाकी के बहुत अच्छे लगे आर्टिकल्स पढ़ने में, एडिटोरियल्स, बट वो कुछ काम के नहीं है. अभी सिटीजनशिप का इतना हाई फंड एडिटोरियल और सब काम का नहीं है. इट इज़ हार्डली गोइंग टू टेक 40 मिनट्स. रेस्ट 40 मिनट्स टू वन आवर यू आर गोइंग टू सर्च फॉर जीएस, इससे जीएस भी प्रिपेयर होगा एंड रेस्ट टाइम इज योर्स. फाइन, सो ऐसे फिल्टर आउट करना सीखो न्यूज आर्टिकल्स को. वेलकम टू द पेंग डेविस. So when we say the Davis, Davis ka, what are the 3-4 concepts, I'll quickly revise. Davis was influenced by Darwin, that was the theme, thematic thinking that time when the Davis ka theory was, ki har ek ko Darwin ki theory follow karne thi, toh Davis was influenced in it, ye point hona chahiye. Then second, Davis gave his concept of geomorphic cycle based on rivers in the humid climatic region. Third point, it is based on the trio, structure, process and time. Assumptions. What is the first assumption? There is a rapid rate of upliftment. Once the upliftment stops, then there is an erosion of a landform. Fine? Getting it? So he says endogenetic and exogenetic processes ka hai, this is outcome, but ultimately what dominates is the exogenetic process, because endogenetic processes according to Davis are very short lived while the exogenetic processes are long lived. क्यों उसने एक्सोजेनेटिक प्रोसेसेस को लॉन्ग लिव्ड कहा, बिकॉज ही वांटेड टू फोकस ऑन टाइम और स्टेज. सेकंड, ही सेज एनी लैंडफॉर्म गोज थ्रू यूथफुल मैच्योर एंड ओल्ड स्टेज. यूथफुल स्टेज में एनर्जी इज वेरी हाई, पोटेंशियल एनर्जी एज वेल एज काइनेटिक एनर्जी इज वेरी हाई. पोटेंशियल एनर्जी मतलब स्लोप एंड काइनेटिक एनर्जी मीन्स एक्चुअल स्पीड ऑफ अ रिवर. सो व्हेन द एनर्जी इज वेरी हाई, इरोजन कैपेसिटी ऑफ द रिवर इज वेरी वेरी हाई. Third, he says, due to upliftment, everywhere in the world there will be uniform structure, what we call that as uniform lithology. Ye bhi wrong hai. Fine. Fourth, he says, what is the fourth assumption? Everywhere there is will be an homogeneous structure. And the fifth, he says that any landform ultimately will be revised, will be reduced up to a base level to form a peneplain. फाइन, सो ये बेस लेवल का कंसेप्ट किसका है? पॉवेल, जो डेविस ने यूज किया इन हिज कंसेप्ट ऑफ अ ग्रेडेड स्ट्रीम. लिखने की जरूरत नहीं, अभी हम अलग से ही क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे. व्हाट डू यू मीन बाय ग्रेडेड स्ट्रीम, व्हाट डू यू मीन बाय बेस लेवल. फाइन, अब डेविस सेज दैट एनी रिवर पासेस थ्रू यूथ, मैच्योर एंड ओल्ड एज डिपेंडिंग अपॉन द स्ट्रक्चर एंड द प्रोसेस. प्रोसेस इज रिवर, हॉट एंड ह्यूमिड रीजन, एंड द स्ट्रक्चर इज फोल्डिंग, फॉल्टिंग एक्सेट्रा ऑफ अ लैंडफॉर्म. बिफोर आई प्रोसीड विद द लेक्चर, मीन्स इतना चीज याद रखना, इट इज नॉट द रिवर विच इज इन द यूथ, मैच्योर एंड ओल्ड एज. ये बोला जाता है बट इट इज a misconception. Davis, when he says that his river is flowing through the youthful, mature and old age, uska kehna hai river valley, not river. Getting it? River ki valley, whether it is in the youthful stage, mature stage ya old age, ya river is in the youthful stage. River matlab pani, valley matlab the river ki gehrai, and if it is in the youthful stage means valley is steep.
स्टीप अगर वैली होगी तो ऑटोमेटिकली रिवर का स्पीड विल बी ग्रेटर. सो ऐसा नहीं है कि गंगा तो यूथफुल रिवर है. बाद में जीएस में आप पढ़ोगे कि गंगा इज एंटीसीडेंट रिवर ऑल्सो, वी विल कॉल इट एज अ यूथफुल रिवर ऑल्सो. नहीं, गंगा इज ओल्डर दैन द हिमालयाज, इट इज एन एंटीसीडेंट रिवर पानी की जब हम बात करते हैं, बट यूथफुल स्टेज में है, मतलब वैली के स्टीपनेस की जब हम बात कर रहे हैं. फाइन. सो ये चीजें दो थियोरी में ही सेज रिवर, बट एक्चुअली वॉट ही मीन्स इज रिवर वैली. Getting it? So one point here, the structure in the case of Davis means, structure in the case of Davis means lithology. Folds, faults. Permeability and porosity of the rocks. Permeability and the porosity of the rocks, hardness of the rocks, etc. Right? बस इतना लिखो एग्जाम में. आगे का डिपेंडिंग अपॉन व्हाट द क्वेश्चन इज. क्वेश्चन इफ इट इज ऑन डेविस, यू जस्ट हैव टू टेल व्हाट इज द स्ट्रक्चर. सो कैन आई से स्ट्रक्चर मतलब वेदर द रॉक इन सिंपल वर्ड्स इज फोल्डेड और फॉल्टेड. फाइन. कैन आई से स्ट्रक्चर विल डिटरमाइन द स्टीपनेस ऑफ द स्लोप इफ इट इज फोल्डेड. राइट. कैन आई से स्ट्रक्चर में ये भी आएगा वेदर द रॉक इज सेडिमेंटरी रॉक, इग्नियस रॉक्स और मेटामॉर्फिक रॉक. राइट. इफ इट इज अ सेडिमेंटरी रॉक विल इट बी गेट इरोडेड फास्टर. So, if this region is the region of sedimentary rocks, sorry. ब्लैक कलर का शेडेड रीजन इज मेटामॉर्फिक, डॉटेड रीजन इज सॉरी सेडिमेंट्री इन नेचर. इफ द सेम प्रोसेस इज एक्टिंग, कैन आई से द सेडिमेंट्री रॉक विल बी इरोडेड मच मच फास्टर एंड देयरफॉर मे बी ए लैंडफॉर्म थोड़ा अलग बन जाएगा. सेडिमेंट्री रॉक विल गेट इरोडेड एंड दिस लैंडफॉर्म मे गेट कन्वर्टेड इन टू समवॉट लाइक दिस. उसके बाद मे बी बिकॉज द सेडिमेंट्री रॉक इज इरोडेड फास्टर, यहाँ पे वैलीज भी बन जाएगी एंड ये थोड़ा डीप हो जाएगा. द ओरिजिनल माउंटेन विल नो लॉन्गर बी देयर इफ द रॉक इज वेरी वेरी वीक. अंडरस्टैंडिंग. सो कैन आई कम टू अ जनरल रूल दैट स्ट्रक्चर इज ऑलवेज ओल्डर दैन द लैंडफॉर्म्स, इज ऑलवेज ओल्डर दैन द लैंडफॉर्म्स. लैंडफॉर्म इज माउंटेन, वैलीज, गड्ढा है या नहीं. Fine. पहले स्ट्रक्चर बनता है, दैट इज पहले विच रॉक इज प्रेजेंट इज देयर. डिपेंडिंग अपॉन द रॉक द एक्सटर्नल एजेंट्स विल शेप द रॉक एंड गिव राइज टू लैंडफॉर्म. अगर जिनको समझ में नहीं आ रहा है, कैन आई से मार्बल का स्टोन इज ओल्डर देन द स्टैच्यू जिससे वो बनता है. फाइन. सो लैंडफॉर्म्स आर वॉट, स्टैच्यू. And original structure is what? That stone which has been carved. So, पहले क्या बनता है? पहले stone होता है या statue? Stone. Then the artist will carve up that stone. यहाँ पे artists are processes. Fine. Structure is the stone. And that carving is the landform. Getting it? So, this is what I wanted to make you write. This general law of geomorphology. अब कभी कभी यही shortcut आ सकता है, the structure is older than the landforms and it is reflected on them. तो क्या लिखना है?
वही चीज़ें लिखनी है कि कैसे सेडिमेंट्री रॉक विल गेट इरोडेड फास्टर, कैसे वेदरिंग हो सकता है, इन केस ऑफ केमिकल वेदरिंग इन द हॉट एंड ह्यूमिड रीजन सम डिफरेंट लैंडफॉर्म्स विल बी प्रोड्यूस्ड ओवर द पीरियड ऑफ टाइम. आगे आपको एग्जाम्पल्स बहुत मिल जाएंगे. द ओनली थिंग इज यू शुड नो वॉट टू नोट इट डाउन. फाइन. सो स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर determines the type, determines the type and the intensity of erosion. And the intensity of the erosion. Type and the intensity of the erosion. Hard rocks. Hard rocks are resistant to erosion, are resistant to erosion as compared to the sedimentary rocks, as compared to the sedimentary rocks, while softer rocks such as sedimentary rocks are more permeable. Softer rocks such as sedimentary rocks are more permeable, comma, are easily weathered and eroded, easily weathered and eroded, thus according to Thornbury, thus according to Thornbury, the structural features of the rock, according to Thornbury, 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 the structural features of the rocks are much older than the geomorphic forms, are much older than the geomorphic forms developed upon them. Geomorphic forms developed upon them. Forms matlab relief features. Geomorphic forms matlab relief features developed upon them. फाइन, ये सब एग्जाम में लिखना नहीं है अनलेस क्वेश्चन इज स्पेसिफिकली आस्किंग यू क्रिटिसाइज डेविस. फाइन, अगर क्रिटिसाइज डेविस है तो ही ये सब लिखना है एग्जाम में. प्रोसेसेस, नेक्स्ट प्रोसेसेस. अप्लाइज टू मेनी फिजिकल एंड केमिकल वेज इन विच chemical ways in which earth's surface is modified, earth's surface is modified this endogenetic and exogenetic processes, this endogenetic and exogenetic processes interact ये मैं डेविस की लैंग्वेज दे रहा हूं. अकॉर्डिंग टू डेविस एंडोजेनेटिक प्रोसेसेस प्रोड्यूस एंडोजेनेटिक प्रोसेसेस प्रोड्यूस इररेगुलरिटीज produce irregularities while exogenetic processes tend to level down the irregularities.
ट्रेंड टू लेवल डाउन द इरेगुलरिटीज. इरेगुलरिटीज मतलब माउंटेन्स, वैलीज, स्लोप. एक्सोजेनेटिक प्रोसेस का काम क्या है? इस माउंटेन की हाइट कम करना, लेवल देम डाउन, राइट? दिस इज व्हाट इज द डेविस इज सेइंग, फुल स्टॉप. अकॉर्डिंग टू डेविस, अगेन अकॉर्डिंग टू द डेविस, इन्वर्टेड कॉमास में, लैंडफॉर्म्स लाइक प्लांट्स एंड एनिमल्स हैव देयर इंडिविजुअल डिस्टिंग्विशिंग फीचर्स. लैंडफॉर्म्स लाइक प्लांट्स एंड एनिमल्स हैव देयर इंडिविजुअल डिस्टिंग्विशिंग, इंडिविजुअल डिस्टिंग्विशिंग फीचर्स विच आर डिपेंडेंट अपॉन जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस, विच आर डिपेंडेंट अपॉन जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस रिस्पॉन्सिबल फॉर देयर डेवलपमेंट, विच आर डिपेंडेंट अपॉन जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस रिस्पॉन्सिबल फॉर देयर डेवलपमेंट, डिपेंडेंट अपॉन जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस रिस्पॉन्सिबल फॉर देयर डेवलपमेंट. मैंने आपको तीन प्लांट्स यहाँ पे दिए विच विल कंक्लूड कि विल ग्रो इन ट्रॉपिक्स जहाँ पे सनलाइट एंड ह्यूमिडिटी इज इनफ. फर्स्ट वन, यहाँ पे देर इज इनफ सनलाइट, इनफ ह्यूमिडिटी, सो द प्लांट फैलेगा, इट विल कैप्चर द सनलाइट, देर इज इनफ ह्यूमिडिटी, सो इट विल डू द फोटोसिंथेसिस. ये ऐसे क्यों है? बिकॉज इट ग्रोज इन द रीजन्स ऑफ स्नोफॉल. So due to the regions of the snowfall, snow should not accumulate. So its branches are always slanting so that the snow should fall down. इसको काटे क्यों है? Because it develops in the desert. ये सब किसने कहा? Darwin ने, right? So this is what is adaptation. Davis ने क्या कहा? V-shaped valleys मतलब rivers, fine. U-shaped valleys मतलब glaciers. मशरूम रॉक्स मीन्स डेजर्ट्स. इज इट नॉट इंस्पायर्ड बाय द डार्विन की जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस लाइक प्लांट्स एंड एनिमल्स इवन द लैंड फॉर्म्स विल अडैप्ट एज पर द जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस, फाइन? यही उसका कहना है. तो यू कैन टेल अगर किसी रॉक का ये कैरेक्टरिस्टिक्स है, सो व्हाट इज द प्रोसेस? बसाल्ट है मीन्स it is surely of endogenetic process. Mushroom rock hai means it is surely caused due to wind erosion. Jaise cactus ko dekh ke you are very sure ki ye desert ka plant hai, waise mushroom rock ko dekh ke it is surely caused due to the, this is why we say Davis was inspired by Darwin. This is what he says, adaptation. Getting it? So for example V-shaped valleys are formed by the erosional activity of the rivers comma drumlins are formed due to depositional activity of the glaciers. Drumlins are formed due to depositional activity of the glaciers, etc. सब कुछ लिखने की जरूरत नहीं. But last में क्या कहेगा वो? कोई भी हो, the outcome of any is what? Flat surface, which is known as peneplain. So the last point here is in the processes. The external processes will reduce the uplifted area to form
to form a flat featureless, to form a flat featureless penne plane, to form a flat featureless penne plane, flat featureless penne plane. Depending upon what? Structure, process and third, time. So, जैसे time गुजरेगा, every landform will be peneplane. So, ये दिक्कत है उसके साथ. Not every landform is a peneplane. अगर every landform is a peneplane, तो pediplane would not have been present. Davis was inspired by Appalachian mountains. Tank was inspired by, Davis कहाँ का था? US का. Tank was inspired by Alps and European mountains. So, Appalachian mountains, वो US में भी कहाँ का था? Northwestern USA. So, he saw Appalachian mountains, कि कहीं तो uplifted हुए होंगे, अब उनका सिर्फ erosion हो रहा है. Penck ने क्या देखा? कि Alps are getting uplifted. So, Penck कहेगा, no, it is not dependent upon time, it is dependent upon endogenetic and exogenetic forces. दोनों operate करेंगे, जिसकी strength ज़्यादा है, उसकी हाइट, इफ एंडोजेनेटिक फोर्स इज ग्रेटर, हाइट ऑफ द लैंडफॉर्म विल बी ग्रेटर. इफ द एक्सोजेनेटिक फोर्स इज स्ट्रॉन्गर, हाइट ऑफ द लैंडफॉर्म विल बी लोअर. गेटिंग इट एवरीवन? किंग गॉट इंस्पायर्ड बाय एटलस एंड सवाना का माउंटेन्स, दैट इज अफ्रीका का. फाइन, इसीलिए तीन अलग अलग थियरीज. फाइन, सो वी आर गोइंग टू फोकस नाउ ऑन टाइम. टाइम देखो, स्ट्रक्चर एंड प्रोसेस तो हमने जनरल रूल्स में भी किया था, इसलिए आई एम नॉट फोकसिंग, आई गिव यू ओनली फॉर व्हाट इज टू बी रिटन इन द आंसर. बट टाइम, टाइम इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर एज पर डेविस. वो टाइम को क्या कहता है? स्टेज. हम ही डिवाइड्स देम इनटू यूथ, मैच्योर एंड ओल्ड एज. अकॉर्डिंग टू हिम, आफ्टर द अपलिफ्टमेंट एवरी लैंडफॉर्म विल पास थ्रू यूथ, मैच्योर एंड ओल्ड एज. अल्टीमेटली सेंचुरीज के बाद देयर विल बी पेनेप्लेन. अब उसको, उसको जस्टिफाई करने के लिए कि पेनेप्लेन बनेगा, वो क्या कह रहा है? उसकी थियोरी में रॉन्ग ये दे रहा है कि अपलिफ्टमेंट इज गोइंग टू टेक प्लेस एट अ वेरी वेरी फास्ट रेट, एंड देन देयर विल बी लॉन्ग पीरियड ऑफ इरोजन टू फॉर्म अ पेनेप्लेन. द स्लोप यूथफुल स्टेज में ग्रेट है, मैच्योर स्टेज में कम है, एंड ओल्ड एज में और कम है. इसलिए द मेजर वर्क ऑफ रिवर इन द यूथफुल स्टेज इज इरोजन, स्पीड इज ग्रेटर. इन द मैच्योर स्टेज इट इज ट्रांसपोर्टेशन, जो जो इरोडेड मटेरियल है. एंड इन द ओल्ड एज व्हेन इट फ्लोज थ्रू द फ्लैट प्लेन, द मेजर वर्क ऑफ अ रिवर इज डिपोजिशन. राइट, इससे ही कैन टॉक अबाउट द ग्रेट प्लेन्स ऑफ इंडिया, ही कैन टॉक अबाउट द ग्रेट प्लेन्स ऑफ प्रायरीज ऑफ यूएसए, बट ही कैनॉट टेल अबाउट द सवाना रीजन्स, बिकॉज इन द सवाना रीजन्स पेनेप्लेन एज पर डेविस इज फ्लैट फीचरलेस हैविंग कॉनकेव हिल्स और कॉन्वेक्स हिल्स नोन एज मोरैंड नॉक्स. किंग ने देखा देर इज अ फ्लैट प्लेन, बट वहां पे इंस्टेड ऑफ कॉनकेव हिल्स देर आर शार्प हिल्स, इसीलिए पेडीप्लेन. पेडीप्लेन एंड पेनेप्लेन में हमारे यहाँ पे हिल इज लाइक अरावलीज, जेंटल. अफ्रीका में हिल इज वेरी स्टीप, इसलिए डेविस की साइकिल डज नॉट अप्लाई टू एनी वन. एवरीवेर फर्क कुछ भी नहीं है पेनेप्लेन और पेडीप्लेन में, ये सिर्फ शेप ऑफ द माउंटेन है. प्लेन मीन्स एनी एरिया विच इज नियर द ग्राउंड. नहीं, मैंने प्लेन, अप्लाई होता ही नहीं है. पेनेप्लेन्स आर वेरी डिफिकल्ट टू फाउंड. कहाँ पे मिलेगा पेनेप्लेन? नॉर्दर्न इंडिया में नहीं मिलेगा, बट नॉर्थ वेस्ट इंडिया में मिलेगा पेनेप्लेन. फॉर एग्जांपल दिल्ली फ्लैट है, बट प्रेसिडेंट का हाउस थोड़ा ऊंचाई पे है. Once upon a time there was Aravallis, Raisina Hills, they have been reduced and peneplain. Local देखो, बहुत बड़े इसमें नहीं मिलेगा आपको. Local इसमें Aravallis का height. और कैसा है? Sharp है, जब राष्ट्रपति भवन जाते हो, या gentle है? Gentle. That is what is the peneplain.
लो राउंडेड हिल्स। इंडिया में तो डेविस का ही मिलेगा बिकॉज वी आर इन द ह्यूमिड क्लाइमेट। ड्राई क्लाइमेट्स, इंडिया इज अ ह्यूमिड क्लाइमेट। डेविस की थियोरी अप्लाइज टू द ह्यूमिड क्लाइमेट्स। कल लिखा हमने टेम्परेट ह्यूमिड क्लाइमेट, लिखा है हमने अजम्पशन में। फाइन, इंडिया में यू विल फाइंड अ पेनिप्लेन। व्हाट इज एन एग्जांपल ऑफ अ पेनिप्लेन इन इंडिया? अरावलीज इज अ पेनिप्लेन। वेस्टर्न घाट्स नॉट अ पेनिप्लेन। बट कर्नाटका में जाओगे, एनीवन फ्रॉम कर्नाटका हियर? एनीवन फ्रॉम बैंगलोर? आंध्रा, वो सॉरी। सो कर्नाटका में जाओगे तो बैंगलोर में इफ यू गो, ऐसा ऊपर नीचे है बैंगलोर। एनीवन हु हैज गॉन टू बैंगलोर, दिस इज व्हाट इज पेनिप्लेन। अनड्यूलेटिंग फ्लैट प्लेन, वो इरोजन है ही नहीं, वो डिपोजिशनल है। दिस इज ओनली इरोजनल एक्टिविटी। मैच्योर स्टेज, डेविस का मैच्योर स्टेज। ट्रांसपोर्टेशन, डिपोजिशन, अलाहाबाद से डिपोजिशन, इट कम्स इन मैच्योर या अर्ली ओल्ड एज। सेडिमेंट्स विच आर इरोडेड इन द हिमालयाज आर डिपॉजिटेड इन द ग्रेट प्लेन्स। सो जो भी चीज़ जब डिपॉजिट होगी तो ऊपर नीचे होगा नहीं। ऊपर नीचे तभी होगा इफ somebody, समथिंग इज कट फ्रॉम अबव। ओल्ड एज, बिहार के बाद से ओल्ड एज, ईस्टर्न बिहार से ओल्ड एज। देयरफॉर डेल्टा, इतनी ज़्यादा रिवर मियांड्रिंग, इतना ज़्यादा फ्लड्स ओल्ड एज में, क्योंकि रिवर अभी व्हाट इज हैपनिंग, देर इज इंक्रीज इन द रेनफॉल इन द हिमालयस। रिवर में देर इज मोर वाटर, बट बिकॉज देर इज मोर वाटर, रिवर बिहार में इतना स्लो जाती है, इतना ज़्यादा डिपॉजिट करती है कि वाटर रिवर के चैनल को क्रॉस कर जाता है। जब भी वाटर रिवर के चैनल को क्रॉस करेगा यू विल कॉल इट एज फ्लड्स। फ्लड्स विल नेवर ऑकर इन हिमालयस, वेरी रेयरली। अगर हिमालयस में होता है तो इट ऑकर्स ओनली इन जम्मू एंड कश्मीर बिकॉज कश्मीर इज प्लेन करेवास। इट ऑकर्स इन आसाम राइट नाउ बिकॉज लोअर आसाम इज प्लेन, नॉट अपर आसाम। माउंटेन्स में कभी फ्लड नहीं होगा। वैली इतनी डीप है, क्यों? बिकॉज रिवर का मेन वर्क इज इरोशन। कहाँ पे फ्लड्स होगा? जहाँ पे वैली डीप नहीं है। कहाँ पे डीप नहीं होगी? ओल्ड एज, बिकॉज रिवर का वर्क विल बी डिपोजिशन। इसलिए तो बिहार में या कोलकाता में, कोलकाता पोर्ट को सिल्टेशन करना पड़ता है, कोसी को सिल्टेशन, दैट इज सिल्ट रिमूव करना पड़ता है बाय डिपोजिशन। सो डेविस इज वेरी ट्रू एवरीवेयर, उसका एक ही दिक्कत है टाइम। फाइन, बट देखो वी आर गोइंग टू स्पेंड 40% ऑफ आवर सिलेबस, आगे का ये सब डेविस है, पेंक नहीं है। डेविस इज रॉन्ग, पेंक इज राइट। फिर भी हम पेंक को क्यों नहीं पढ़ते? टू रीजंस। पेंक गेव हिज थियरी एंड उसके दो साल बाद वो मर गया। उसके मरने के दो साल बाद उसकी थियरी इंग्लिश में ट्रांसलेट हुई, जो गलत हुई थी जानबूझ के। पेंक डाइड एट एन अर्ली एज ऑफ 33 years। फाइन, पेंक डाइड वेरी यंग, अदरवाइज ही वुड हैव बीन द ग्रेटेस्ट जियोमॉर्फोलॉजिस्ट एवर प्रेजेंट। डेविस मरा 89 के एज में। फाइन, सो 33-89 ऑब्वियसली ही कुड चेंज। सेकेंडली, पेंक की थियोरी रियल लाइफ से है इसलिए इट इज़ वेरी कॉम्प्लिकेटेड। डेविस की थियोरी इज वेरी सिंपल, चाहे वो गलत है बट इट इज़ ईजी फॉर अस टू अंडरस्टैंड। सो इसलिए सारे लोग किसको फॉलो करते हैं? डेविस को। पेंक की थियोरी चाहे सही है, अभी आपको समझेगा, आई विल जस्ट गिव यू थ्री वर्ड्स, यूथ मैच्योर एंड ओल्ड एज। आई विल गिव यू थ्री वर्ड्स ऑफ यूथफुल स्टेज को, सेम लाइक यूथफुल स्टेज। पेंक कहेगा ऑफस्टे गुंडे एल्विटे लुंगे स्टेज। फाइन, मेरे को अभी तक मेरे को इसकी स्पेलिंग नहीं आती। मिडिल स्टेज को ये कहेगा ग्लिच फॉर्मी के एल्विटे लुंगे प्री डोमिनेंटे ट्रेपेने, क्या समझ में आएगा। एंड ओल्ड एज को वो कहेगा एप्स्टे गुंडे एल्विटे टुंगे विच रिजल्ट्स इनटू फॉर्मेशन ऑफ बॉस चुंगेन एंड हैडल हैंगेन। वॉट लैंडफॉर्म, एप्स्टे मीन्स रिड्यूसिंग इन हाइट, एल्विट मीन्स इंक्रीजिंग इन हाइट।
Edward Gunde means uniform height. So in the first stage, Penck Elvite Gunde means जब height बढ़ेगी, मतलब endogenetic forces are dominant. इस केस में endogenetic forces stop हो गए. जब height कम हो, uniform रही है, that is Elvite Gunde means both endogenetic and exogenetic forces are matching each other. Abste Gunde means only exogenetic forces are dominating. इससे क्या होगा? इससे the gestalt will be transformed into a land from which is end rumph. Prima rumph is transferred into end rumph. Gestalt मतलब land. Fine? Gestalt is not a name of any person. Gestalt means land. End rumph means end, peneplain. So इसलिए his theory is difficult. Imagine it was translated, तब कितनी difficult लगी होगी. अब तो Google और सब है. So time regarding the Davis. As per Davis, this is the most important factor. As per Davis, this is the most important factor among the trio. Among the trio. Full stop. Time or stage indicates the length of the time. Time or stage indicates the length of the time during which a complete geomorphic cycle. Complete geomorphic cycle during which a geomorphic cycle. What did I say? During which? A time is a stage during which geomorphic cycle, not complete geomorphic cycle. Geomorphic cycle is completed. Is completed. मतलब landform higher height से क्या बनेगा? Peneplain. This is what is the time. Fine? He divided the stage into youth, mature and old age. He divided the stage into youth, mature and old age based on human life. Youthful stage में क्या है आपके पास? Energy ज़्यादा है, fine. Youthful stage में river के पास क्या है? Energy ज़्यादा है, so it engages in erosion, fine. Youth के पास energy ज़्यादा है, if it is not channelized, youth may engage in destruction, fine. Then 30 के बाद you become wise, fine. So river also becomes wise, starts giving the knowledge. And 60 के बाद क्या बचता है? Only deposition, because there is no energy left. So that is why three stages: youth, mature and old age. Before 30, 30 to 60, 60 deposition, old relief features, right? This is what is the fault in the Davis cycle. This relation of human life with the landforms is faulty full stop. According to Davis, the time or the stage depends upon structure and processes, and therefore may vary.
देखो वो कहता है टाइम वेदर अ माउंटेन डिपेंड्स अपॉन स्ट्रक्चर एंड प्रोसेसेस एंड देयरफॉर मे बी डिफरेंट और वेरी राइट. वो कहेगा स्ट्रक्चर एंड प्रोसेसेस ऑफ एन एरिया विल बी डिफरेंट फ्रॉम वन एरिया टू अनदर एरिया. एंड अगर जहाँ पे हार्ड रॉक्स है वहाँ पे द यूथ मैच्योर ओल्ड एज द कंप्लीट जियोमॉर्फिक साइकिल विल बी कंप्लीटेड वेरी स्लोली. जहाँ पे सॉफ्ट रॉक्स है द कंप्लीट जियोमॉर्फिक साइकिल विल बी कंप्लीटेड वेरी फास्ट. फाइन दैट इज लैंड फॉर्म फ्रॉम यूथ विल गो टू द ओल्ड एज वेरी फास्ट. ही सेज दैट देन व्हाई वी क्रिटिसाइज हिज टाइम बिकॉज जरूरी नहीं कि लैंड फॉर्म पासिस थ्रू यूथ मैच्योर एंड ओल्ड एज. सबसे पहले यू विल अंडरस्टैंड दैट व्हाइल इन क्रिटिसिज्म. फाइन अब हिज थियरी अंडरस्टैंड द डायग्राम आई एम ड्रॉइंग. डोंट ड्रॉ दिस डायग्राम. तीन स्टेज है यूथ मैच्योर एंड ओल्ड एज. फर्स्ट लेट मी टेल यू व्हाट इज गोइंग टू हैपन हियर. पहले रिवर है. रिवर इज कैरिंग लार्ज अमाउंट ऑफ सेडिमेंट्स एंड देयरफॉर दिस सेडिमेंट लोड विच इज कैरिड एज अ ट्रैक्शन लोड मतलब सेडिमेंट्स आर कैरिड ऑन द बेड ऑफ रिवर विल इरोड एंड मेक द वैलीज वेरी वेरी फ्लैट. वी विल कॉल देम एज वी शेप्ड वैलीज दैट इज गॉर्जेस और कैनियंस. कल समझ में आया था ये. इन द मैच्योर स्टेज जैसे रिवर विल बी ज्वाइंड बाई न्यूमरस ट्रिब्यूटरीज द वॉल्यूम ऑफ रिवर विल इंक्रीज द स्पीड ऑफ रिवर विल डिक्रीज बिकॉज रिवर नाउ फ्रॉम ऋषिकेश एंटर्स द ग्रेट प्लेन्स राइट. देयरफॉर द स्पीड ऑफ अ रिवर हैज डिक्रीज्ड. इट हैज कम आउट ऑफ द हिमालयस. Speed of a river has decreased, therefore river will engage in deposition also. अब जब speed of a river has decreased, obviously river के पास इतनी energy नहीं है कि it can carry large sediments. But river के पास इतनी भी कम energy नहीं है कि it cannot carry any sediments. So it will carry the sediments, but very small amount of sediments. This sediments will now engage basically in weathering process. Chemical weathering will be there. If this is a V-shaped valley which was earlier formed, deep valley, due to deposition, the depth of the valley will reduce, but due to chemical weathering, the width of the valley will increase, and thus the V-shaped valley will get converted into U-shaped valley. Getting it? Everyone? River ka valley. And yahan pe river straight nahi jayegi. Maine aisi valley kyun banayi? Because now the river will start meandering from the top. Fine? Afterwards, again in the old age, bilkul bhi erosion capacity nahi hai. So the depth of the U-shaped valley will further decrease. But valley will become very very wide. Why the valley will become wide? Because of weathering process and river will become very much voluminous. So river ka channel jo narrow tha, you can see how big it is becoming. And every year during the floods, because now the depth is very less, river will cross the channel and river will cross the channel and as a result of this it will deposit the sediments. After the floods, river will come back to its original position, but this deposited sediments will form one of the most fertile plains of the world, which are known as flood plains. So this is how Himalayas, Western UP, Eastern UP, Bihar, बांग्लादेश, वेस्ट बंगाल, जितना आप ओल्ड की तरफ जाओगे वहाँ पे फ्लड का खतरा बढ़ते जाएगा, उतना रिवर गंगा विल बिकम मोर वॉल्यूमिनस. ब्रह्मपुत्रा कम्स थ्रू द यूथफुल स्टेज. व्हाई ब्रह्मपुत्रा इज मोर डेंजरस फॉर फ्लड्स देन गंगा, आई एम जस्ट ड्राइंग द
both the rivers. Ganga starts through the youthful stage, youthful comes to the mature stage, then starts meandering, breaking into different channels, and ultimately enters West Bengal. Fine. So majority of Ganga is passing through mature and old age. Brahmaputra, major youth, Yebi youth, Arunachal Pradesh youth, and suddenly it enters Assam and it becomes old age. So kisme sediment load zyada hai? Brahmaputra mein. All the sediments are deposited in Assam. And then once the sediments are deposited, strength in a river ke paas, so river ka channel, jo pani hai, it is broken into numerous channels. And ye ban jate hain Majuli Island jaise islands or different this thing. This channel which is broken joined is what is known as braided channel. Fine. But hame answer thoda technical likhna hoga, not in such an easy word. So what does he say? Have you understood everyone this? Time on the x-axis, height or altitude on y-axis. Near the base level. Fine. Initially, the height of the landform increases. But after some time, the rate upliftment stops. This is what he is saying. Initially, there is a rapid stage of upliftment, jo maine dotted line mein dikhaya. Uske baad, there is a mountain. This mountain is divided into V-shaped valleys. Youthful stage mein kya hai? V-shaped valleys. Due to erosion, the height of the mountain keeps on decreasing. As the height decreases, it enters a mature stage, jahan pe there is a U-shaped valleys. Again the height of the mountain, because jo bhi sediments erode ho gaye hai, they are being removed by the river. Thus the height of the mountain keeps on decreasing, and then comes old age, jahan pe initially the height is very very low, and then ultimately the height will be very low. And thus any landform is divided into youth, mature, and old age. Old age mein there is this is no need of drawing this, I'll give you a proper one. यही तो फॉल्ट है इसके थियरी में. रैपिड अपलिफ्टमेंट विल स्टॉप एंड देन इट विल बी डिवाइडेड. ये माउंटेन है विच आई एम शेडिंग. फिर ये क्या है इन द यूथफुल स्टेज? वी शेप्ड वैलीज. इन द मैच्योर स्टेज यू शेप्ड वैलीज. एंड इन द ओल्ड एज वेरी लो हिल्स बट डोमिनेटेड बाय द फ्लड प्लेन्स एंड थोड़ा बहुत मोनाड नॉक्स और पेने प्लेन्स. जिसमें अगर माउंटेन है तो यही बचेगा. दिस इज हाउ द यूथ माउंटेन स्टार्टेड एंडोजेनेटिक फोर्स एंड दिस इज द रोल ऑफ एक्सोजेनेटिक फोर्स. व्हाई वी क्रिटिसाइज इसका टाइम वाला कंसेप्ट? बिकॉज ये रॉन्ग है. एक्सोजेनेटिक फोर्स इतने ज्यादा टाइम के लिए नहीं है, एंडोजेनेटिक फोर्स इतने शॉर्ट टाइम के लिए नहीं है. अंडरस्टूड डेविस का थियरी? अंडरस्टूड द डायग्राम? अंडरस्टूड एवरीवन? वेरी सिंपल थियरी. अगर समझ में आया क्या हो रहा है, अपलिफ्टमेंट उसके बाद कटिंग, स्लोप है, स्टिफनेस इज ग्रेटर, देयरफॉर वी शेप्ड वैलीज, उसके बाद यू शेप्ड वैलीज, उसके बाद फ्लड प्लेन्स. कहां तक करेगा वो इरोड? ग्रैंड बेस लेवल, दैट इज द सी लेवल. फाइन. This is initial height of a. अब ये डायग्राम इसलिए कॉम्प्लिकेट होता है,
बेस लेवल ए सी, ए बी इनिशियल हाइट ऑफ द माउंटेन एज पर टाइम, ए ओ फाइनल हाइट ऑफ द लैंडफॉर्म. स्टार्ट फ्रॉम इनिशियल एंड अल्टीमेटली बिकम्स अ फाइनल हाइट ऑफ द लैंडफॉर्म. फाइन, गेटिंग इट? हाउ मेनी ऑफ यू हैव गिवन द टेस्ट? मेरे को 7-8 पेपर ही मिले, बाकी लोग क्यों नहीं लिख रहे? राइट द टेस्ट. अब इस सैटरडे को डेविस पेंक किंग इज देयर, डू द टेस्ट. टेस्ट में जो क्वेश्चन है उसी को एज अ मॉडल आंसर रखो. एंड में जब रिवाइज करोगे इन नेक्स्ट जून, इट विल बी वेरी ईजी फॉर यू. सो डू राइट द टेस्ट विदाउट फेल, चाहे जितना आता है उतना. सी, आंसर राइटिंग इज एन आर्ट, इट कम्स विथ प्रैक्टिस. अगर नहीं प्रैक्टिस करोगे, यू वोंट बी एबल टू राइट द आंसर्स. फाइन, सो ऑलवेज, दिस इज वॉट आई ऑलवेज फेल्ड. आई एम टेलिंग यू द ओनली रीजन आई एम नॉट इन द लिस्ट इज क्योंकि मैं आंसर्स बहुत कम लिखता था, पढ़ता बहुत था. इन माई रूम वॉज शेयर्ड बाई मी एंड माई कजिन. मैं ज़्यादा पढ़ता था, ज़्यादा टेक्निकल इसमें जाता था. आई यूज टू रीड स्ट्रॉलर एक्सेट्रा एवरीथिंग, सॉल्व लॉट ऑफ MCQs समझने के लिए. नेवर फेल्ड इन prelims, बट आंसर मैं बहुत कम लिखता था. आई यूज टू राइट हार्डली 10-20 answers, एक essay और डायरेक्टली दूसरा essay एग्जाम में. फाइन, टेस्ट सीरीज मैं भी ज्वाइन करता था उसके साथ. मैं फर्स्ट टेस्ट जाता था, सेकेंड टेस्ट जाता था, थर्ड टेस्ट से गायब, कि कौन टाइम वेस्ट करेगा, उससे अच्छा मैं पढ़ लेता हूँ. बट इन द एग्जामिनेशन माई कजिन यूज टू राइट डिलीजेंटली एंड इन हिज ओन वर्ड्स. एंड वैसे भी उसकी इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं थी, वो बहुत इसमें आता था. बट एंड रिजल्ट इज ही गॉट ऑल इंडिया 42nd रैंक. फाइन, सो ओनली राइटिंग प्रैक्टिस विल मैटर, आंसर्स विल डेवलप ओवर द टाइम. लास्ट तक मुझे गलती समझ में आई, बट इट वॉज टू लेट देन, बिकॉज देन लास्ट के अटेम्प्ट में यू नेवर नो, स्टार्स विल चेंज देयर अलाइनमेंट, लक विल चेंज. तो जब मैंने राइटिंग प्रैक्टिस की, तब लक ने साथ नहीं दिया लास्ट का अटेम्प्ट में. बट पहले के 3 अटेम्प्ट में राइटिंग प्रैक्टिस नहीं की थी. फाइन, सो यू शुड डू द राइटिंग प्रैक्टिस वेरी वेरी डिलीजेंटली. डायग्राम्स बनाता था, पर सी राइटिंग प्रैक्टिस मतलब आंसर मैं भी लिखता था, मॉडल आंसर्स विच हैज टू बी वेरी गुड. राइटिंग प्रैक्टिस मीन्स इन द एग्जाम एनवायरमेंट, उस टाइम लिमिट में हाउ योर क्वालिटी ऑफ आंसर कम्स, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. फाइन, बिकॉज द सेम क्वालिटी डिड नॉट कम इन द एग्जामिनेशन. सो अंडरस्टूड डेविस? क्योंकि अभी देखो, देयर इज सो मच डेटा अवेलेबल विथ यू. इसको कैसे कट करोगे, कब स्ट्रक्चर प्रोसेस टाइम डालोगे, किस क्वेश्चन में अजम्पशंस डालोगे, किस क्वेश्चंस में नहीं डालोगे अजम्पशंस, ये सब आएगा विथ राइटिंग प्रैक्टिस. यू आर नॉट हियर टू बिकम अ टीचर ऑफ ज्योग्राफी. एनीवन हैज दैट एम ऑल्सो और नॉट? क्योंकि एक है जुलाई बैच में. आई एम सेइंग व्हाई यू आर नॉट, यू सेइंग आई वांट टू बिकम अ ज्योग्राफी टीचर, दैट्स व्हाई आई हैव जॉइंड दिस कोचिंग इंस्टीट्यूट. He is not, aim is not to become an IAS. His aim is to become a geography teacher. वो अगले साल ऑप्शनल में भी लेगा. मतलब ऐसा एम मत रखो कि UPSC में ही ज्योग्राफी टीचर बनना है. यू नेवर नो, जब उसका वो बनने जाएगा तो UPSC में ऑप्शनल्स भी रहेंगे कि नहीं. सो गेटिंग इट? सो द थियरी अगेन इन पॉइंट्स थियरी. अब मोस्ट ऑफ द आंसर में यू विल राइट अजम्पशंस, यू विल राइट वन टाइम अबाउट ट्रायो. एक डायग्राम बनाओगे ट्रायो में. सी, यू आर नॉट गोइंग टू वेस्ट द टाइम. ये सब आर्ट विल कम विथ आंसर राइटिंग प्रैक्टिस. सो ट्रायो, एक डायग्राम, स्ट्रक्चर. You are not going to write all thing which I have told. इसमें लिखोगे lithology of the rocks, sedimentary hardness, fold fault, process, endogenetic, exogenetic, time, youth, mature, old age. बस. You are not going to waste so much paragraph of the answer booklet if it is not required. You will directly come to the theory.
So the theory, first stage. The beginning of the cycle of erosion. The beginning of the cycle of erosion. Is the stage of rapid but short-lived upliftment of the landmass. Rapid but short-lived upliftment of the landmass. Having homogeneous structure. Having homogeneous structure. Having homogeneous structure. Second point. Once the upliftment stops, the cycle of erosion begins. The cycle of erosion begins. And this cycle of erosion passes through youth, mature, old age. Passes through youth, mature, old age. Draw the diagram with me.
ऐसा तो नहीं सिर्फ ऊपर का पार्ट इज फोल्डेड, अपलिफ्टमेंट मतलब एंटायर पार्ट, इवन नीचे का पार्ट इज फोल्डेड, देन ओवर द पीरियड ऑफ टाइम नीचे का पार्ट इज डिक्लाइनिंग डिक्लाइनिंग एंड मैक्सिमम हाइट इज ऑल्सो डिक्लाइनिंग. शेडेड एरिया इज अ लैंड फॉर्म. सो पहले वी शेप वैलीज, उसके बाद यू शेप वैलीज, उसके बाद फ्लैट. This diagram must compulsorily come in any question regarding Davis. जरूरी नहीं कि आप लिखोगे फिगर, that depends upon the time. मोनाडनॉक जो पेनेप्लेन है उसके ऊपर जो हिल है, हिल का नाम है मोनाडनॉक. फॉर एग्जाम्पल राइसिना हिल इज अ मोनाडनॉक. नहीं, जो हार्ड रॉक विच हैज नॉट बीन इरोडेड, जो बच गया. पूरा रीजन हैज बिकम वेरी फ्लैट अप टू द सी लेवल, बट मोनाडनॉक इरोड नहीं हुआ, वो रह गया उधर. जरूरी नहीं होगा सी लेवल के पास है, इज जस्ट कहीं पे भी हो सकता है, बट इट इज नॉट नियर द सी लेवल. इट इज एन आइसोलेटेड हिल विच स्टैंड्स इन द रीजन ऑफ फ्लैट पेनेप्लेन. सो पूरा नॉर्थ इंडिया फ्लैट है एक्सेप्ट अंबाला से सहारनपुर तक, जिसको कहते हैं दिल्ली रिज. इट इज एन मोनाडनॉक. बाकी पूरा रीजन फ्लैट है. दिल्ली के पास हाइट बढ़ती है, हाइट बढ़ना शुरू होती है फ्रॉम अंबाला. दिल्ली हैज़ मैक्सिमम हाइट एंड उसके बाद हाइट फिर से कम होती है एंड देन सहारनपुर से फिर से फ्लैट. इसीलिए इस साइड सतलज है, इस साइड यमुना है. अगर ये रीजन फ्लैट होता तो ये दोनों रिवर्स एक होती. जीरो से है? नहीं नहीं थोड़ा ऊपर रहेगा. जो इनिशियल लैंडफॉर्म है इट विल बी अबव द सी लेवल. इट कैन बी एट द सी लेवल, दैट इज नॉट दैट इंपॉर्टेंट. यू कैन स्टार्ट इट फ्रॉम हियर ऑल्सो, यू कैन स्टार्ट इट फ्रॉम हियर ऑल्सो. वो तो लैंडफॉर्म की थिकनेस दिखा रहा है अपर कर्व. डन एवरीवन, यूथफुल स्टेज, यूथफुल स्टेज.
rivers are small and widely spaced. Rivers are small and widely spaced. Widely spaced. Rivers are small and widely spaced. इसी को सविंदर सिंह वेन यू स्टडी उसने थोड़ा डिफिकल्ट लैंग्वेज में दिया है कि वाटर डिवाइड्स बिटवीन द रिवर्स आर बिगर. इसका मतलब रिवर्स के दोनों के बीच की जगह बहुत ज़्यादा है क्योंकि बीच में माउंटेन है. एग्जाम्पल, रिवर इज स्मॉल, गंगा इज नॉट देयर, भागीरथी इज देयर और अलकनंदा इज देयर. फाइन, और इन दोनों का डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है. फिर वो जुड़ती है, इरोड होते होते गंगा बन जाती है. इसके बाद भी इस रीजन में गंगा एंड यमुना के बीच का डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, इसीलिए वाइडली स्पेस्ड. कहाँ पे कम हो जाता है? आफ्टर अलाहाबाद, जहाँ पे देर इज अ संगम. दिस इज वॉट इज द रिवर्स आर स्मॉल एंड वाइडली स्पेस्ड, फुल स्टॉप. नेक्स्ट पॉइंट, रिवर एंगेजेस इन हेडवर्ड इरोजन. हेडवर्ड इरोजन मीन्स सी दिस गंगा रिवर अल्टीमेटली हैज टू रीच द सी. सो कैसे रीच करेगी? पहले अपना रास्ता बनाएगी. दिस इज वॉट इज नोन एज हेडवर्ड इरोजन. हॉरिजॉन्टली जो इरोजन करेगी, जैसे रिवर आगे बढ़ेगी रास्ता बनाने के लिए, दैट इज हेडवर्ड इरोजन. वैली डीपेन करेगी थ्रू वर्टिकल इरोजन. हेडवर्ड इरोजन इज हॉरिजॉन्टल. फाइन, नेक्स्ट पॉइंट, ड्यू टू स्टीप स्लोप स्पीड ऑफ अ रिवर इंक्रीजेस, फुल स्टॉप. सेडिमेंट कैरिंग कैपेसिटी इज क्या, लेस और मोर? क्या होगा यहाँ पे? इज हाई और मोर एंड देयरफॉर रिवर एंगेजेस इन क्या, वैली वाइडनिंग या वैली डीपनिंग? वैली डीपनिंग. River engages in valley deepening, forming V-shaped valleys known as gorges or canyons. Forming V-shaped valleys known as gorges or canyons. If you want, you can draw this diagram. I'll write the spelling. हिंदी में इसका मतलब है खाई. देखो, इफ यू एवर गो टू हिमालयस, यू मस्ट हैव गॉन टू हिमालयस. रास्ता हमारा यहां पे होता है, उसके बाद डीप खाई होती है और उसके एंड में रिवर होती है. दिस इज व्हाट इज नोन एज वैली डीपनिंग. नेक्स्ट पॉइंट, Valley deepening takes place by the process of
पोर्ट होल ड्रिलिंग। पोर्ट होल ड्रिलिंग, कल मैंने क्या बताया था, देयर स्टोन्स, हाउ दिस स्टोन्स इरोड। सी सपोज, अगर ये सब लिखना नहीं है, सिर्फ समझ लो, दिस इज माई रिवर का वैली एंड देर इज बिग स्टोन एट द बॉटम ऑफ अ रिवर एंड दिस इज हाउ द वॉटर इज फ्लोइंग। नाउ दिस इज द सेंट्रल पार्ट ऑफ अ रिवर, दिस इज द वन साइड ऑफ अ रिवर, दिस इज द अदर साइड ऑफ द रिवर। द सेंट्रल पार्ट ऑफ अ रिवर विल फ्लो विथ मोर वेलासिटी, वाई, बिकॉज बाकी के साइड्स में देर इज फ्रिक्शन ऑफ द लैंड, इसलिए यहाँ पे कम होगी वेलोसिटी। सेंटर पार्ट में हमेशा नदी की वेलोसिटी ज़्यादा होगी। कोई अगर नदी में स्विमिंग करने गया, यू नो दैट सेंटर में जाते ही नदी का करंट आपको आगे ले जाता है। वाई? बिकॉज सेंटर पार्ट में देर इज लेस वेलोसिटी, मोर वेलोसिटी, साइड्स में देर आर लेस वेलोसिटी बिकॉज देर इज अ फ्रिक्शन। नाउ बिकॉज दिस सेंट्रल पार्ट इज मूविंग विद ग्रेट स्पीड एंड ये दो बाकी का ऑल पार्ट्स ऑफ द वाटर इज मूविंग विद लेस स्पीड, सेंटर पार्ट इस स्टोन को आगे लेके जाने की कोशिश करेगा, बाकी का पार्ट विल ट्राई टू स्टॉप द स्टोन। इसीलिए स्टोन विल नॉट गो अहेड, नीदर स्टे बिहाइंड, वो घूमेगा। जैसे ही वो घूमेगा तो ड्रिलिंग मशीन जैसा काम करेगा, ड्रिलिंग मशीन जैसा काम करेगा तो वैली डीप करते जाएगा। इसको हम कहेंगे प्रोसेस ऑफ पोर्ट होल ड्रिलिंग। यू मस्ट हैव सीन इन द रिवर्स, कभी कभी भवरा बन जाता है, ऊपर पानी ऐसे गोल घूमता है, दिस इज वॉट इज द पोर्ट होल ड्रिलिंग। सेंटर पार्ट में, सेंटर पार्ट मूव्स विद ग्रेट स्पीड, उस स्टोन को आगे लेने की कोशिश करता है, बाकी का पार्ट स्टोन को रोकने की कोशिश करता है, एंड देयर फॉर इट स्टार्ट्स मूविंग इन अ सर्कुलर मैनर। व्हेन इट स्टार्ट्स मूविंग इन अ सर्कुलर मैनर, अपनी ड्रिलिंग मशीन डीपनिंग, यू कैन मेक होल थ्रू दैट। सो द सेम प्रोसेस इज हैपनिंग नेचुरली, जैसे घूमेगा, जैसे ड्रिल करेगा और शार्प होगा, जितना शार्प होते जाएगा उतना इट विल स्टार्ट कटिंग द स्टोन्स। इसीलिए इवन द रॉक इज सेम, ओनली इन द हिमालयाज यू विल फाइंड वेरी डीप वैलीज, यू विल नॉट फाइंड डीप वैलीज इन द ग्रेट प्लेन्स बिकॉज पोर्ट होल ड्रिलिंग डज नॉट टेक प्लेस। फाइन, नेक्स्ट पॉइंट, द अदर फीचर्स associated with the rivers are waterfalls. The other features associated with the rivers are waterfalls, rapids or cataracts. Waterfalls, rapids and cataracts. आगे जाके हमें ये चैनल मॉर्फोलॉजी में है, रैपिड इज नथिंग बट वाटरफॉल ऑफ स्मॉल वाटरफॉल, कैटरैक्ट इज नथिंग बट वेरी बिग वाटरफॉल। रैपिड यू गो देयर टू डू व्हाइट वाटर राफ्टिंग छोटे छोटे वाटरफॉल में, कैटरैक्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट्स, इतने बड़े वाटरफॉल है कि यू कैन नॉट डू। व्हाई वाटरफॉल इज फॉर्म्ड, waterfall is formed, suppose this is a rock, there is an soft rock, there is a hard rock, soft rock, so soft rock will be eroded more as compared to waterfall and hard rock, and therefore there will be waterfall due to differential erosion of hard and soft rock. Understood? Next point, the velocity of the river is maximum, the velocity of the river is maximum, and hence the main work of a river is valley deepening through vertical erosion. Main work of a river is valley deepening through vertical erosion, through vertical erosion.
I hope you have made the diagram as it is. Youthful stage is short, mature stage usse bada hai, and old age is longer. Aisa hi banaya na? Because youthful stage is always short-lived, as per Davis, mature stage. Yes, youthful stage. वो हम second cycle of erosion में लिखेंगे. River capturing is also a feature of youthful stage. पर वो लिखने की ज़रूरत नहीं है. Next, mature stage. By the end of youthful stage, there is maximum distance between the upper curve and the lower curve. Maximum distance between the upper curve and the lower curve. मतलब कुछ कुछ mountains की height रहेगी and therefore we'll say maximum distance. यहाँ पे क्या था? इतना ज़्यादा distance नहीं था. Upper curve, lower curve, lower curve. Fine, but यहाँ पे there will be maximum distance because vertical erosion has predominated and therefore बहुत गहरी खाई बन गई. अब इसके बाद the speed of the river is going to decrease and it will engage in deposition and thus the lower curve का distance will keep on, distance between upper and lower curve will keep on reducing. Getting it? Next point. As the speed of a river decreases, vertical erosion gives way to or is replaced by, kuch bhi likho, kaun sa erosion, vertical ya sideways? Sideways. Kyun? Ab river badi ban gayi. Don't write sideways. Lateral erosion. Full stop. This causes valley deepening या valley widening? देखो wide बनते जा रही है valley सब. This causes valley widening. Next. The drainage network is well developed. मतलब rivers को बहुत सारी tributaries join हो गई. This is what we say. Drainage network is well developed. Meandering of a river. formation of floodplains, alluvial fans are the important features of mature stage. I'll explain you. Meandering बाद में समझ में आएगा. I'll explain you what is a alluvial fan. माउंटेन, फिर मैच्योर स्टेज मतलब थोड़ा स्लाइटली स्लोपिंग, ओल्ड एज मतलब फ्लैट नियर द
sea level. Fine. So when the river is coming, it is bringing large amount of sediments. As it is bringing large amount of sediments, the speed of a river suddenly starts decreasing here. So river क्या करती है? River will always engage in sorting of the sediments. Sorting of the sediments means जो बड़े sediments है, they are deposited first, पानी है. जो बड़े sediments है, they are deposited first, then medium size sediments and then very fine sediments. मतलब जितना sediments ले जा सकता है पानी dissolved, it can carry. तो इसलिए delta के पास या समंदर के पास you will always find very very fine sediments. So as the speed of a river has decreased, river will start depositing the sediments. So sabse pehle it will deposit big sediments along the foothills of the mountain. Fine. Then as you go, the size of the sediments will go on decreasing, and then the size of the sediments will further go on decreasing. So this feature, which is located at the foothills of the mountain, is what is known as an alluvial fan. अभी सिर्फ समझ लो, बाद में ये सब डायग्राम के साथ चैनल मॉर्फोलॉजी है, यही टॉपिक. इंडिया में यू ऑलरेडी नो द एलुवियल फैन इज डिवाइडेड इंटू टू. पानी आता है जहाँ पे सेडिमेंट इज बिग, पानी नीचे से बहने लगता है सेडिमेंट्स के. जहाँ पे सेडिमेंट इज स्मॉल, पानी दिखता है. The size of the sediment has reduced. So India में इस region को जहां से पानी दिखता नहीं है of an alluvial fan is known as भाबर. GS में करते हो. और जहां पे the sediments दिखता है, पानी दिखता है, तैर आना और तराई. So you are right now in which belt? You are right now in the तराई belt of which river? यमुना river. Is Delhi a Tarai belt? No. Tarai belt हमारे just north में है. We are in the semi-dry region, Bhabar belt. Pilbit, Rae Bareli, Jim Corbett National Park, Kaziranga National Park, ये सब है Tarai belt. जहाँ पे हमेशा monsoons में floods आएंगे. पानी ऊपर आता है. तैयार आना has become Tarai belt. जो नेपाल यूपी नेपाल बिहार का बॉर्डर है, दैट इज द तराई बेल्ट. गेटिंग इट? सो ये है एलुवियल फैन. बस आंसर के लिए समझ में आया व्हाट इज एलुवियल फैन? अ डिपोजिशनल फीचर दैट इज लोकेटेड एट द फुटहिल्स ऑफ द माउंटेन्स. फाइन. एंड द लास्ट पॉइंट, बाय द एंड ऑफ मैच्योर स्टेज there is progressive decrease of relief. There is progressive decrease of relief. Relief मतलब height, बढ़ते कम होते जा रही है. And it will be lowest in the old age. Everything is in the diagram. There is a progressive decrease of relief. Relief मतलब height. Old age. It is the longest. It is the longest stage. Full stop. Vertical erosion is totally absent. Vertical erosion is totally absent, but valley widening takes place. मतलब विच इरोजन इज टेकिंग प्लेस? लैटरल. वैली वाइडनिंग इज टेकिंग प्लेस. सेकेंड, एज द स्पीड ऑफ द रिवर रिड्यूसेस, एज द स्पीड ऑफ अ रिवर रिड्यूसेस, द मेन वर्क ऑफ अ रिवर इज डिपोजिशन. The main work of a river is deposition.
नेक्स्ट वाटर डिवाइड्स. अब आप मुझे पूछोगे क्या है वाटर डिवाइड्स. एन एरिया बिटवीन टू रिवर्स इज वाटर डिवाइड. यहाँ पे क्या होगा, वाटर डिवाइड्स विल बी बिग और वाटर डिवाइड्स विल बी एब्सेंट. बिटवीन यमुना एंड गंगा बीच में वाटर डिवाइड है. ओल्ड एज में जाते जाते वाटर डिवाइड बचता है यमुना एंड गंगा का, या गंगा एंड यमुना मिक्स विथ ईच अदर. मिक्स क्यों, पानी क्यों मिक्स कर रहा है, क्योंकि बीच में कोई वाटर डिवाइड नहीं है. वाटर डिवाइड हैज बिन, ये है वाटर डिवाइड्स. देखो जाते जाते दे हैव बिन इरोडेड एंड लैंड हैज बिकम वेरी वेरी फ्लैट. लैंग्वेज ऑफ द थियरी इज वेरी इजी, उसको समझना इज मुश्किल. वाटर डिवाइड, गंगोत्री, ग्लेशियर, अलकनंदा एंड भागीरथी. फिर वाटर डिवाइड खत्म हो जाता है, गंगा बन जाती है. बट देर इज अ वाटर डिवाइड बिटवीन गंगा एंड यमुना, बिटवीन गंगा एंड कोसी. नीचे आते आते वाटर डिवाइड मतलब द हाइट ऑफ द लैंडफॉर्म इज रिड्यूसिंग, सो वाटर कैन इजिली मिक्स. दिस वॉज द वाटर डिवाइड. ड्यू टू लैटरल इरोजन द वाटर डिवाइड का लेंथ इज रिड्यूसिंग. अब वर्टिकल इरोजन स्टॉप हो गया, सिर्फ लैटरल इरोजन है. लैटरल इरोजन से there will be no water divide left. जैसे ही there is no water divide left, Yamuna will come and mix with Ganga. Kosi will come and mix with Ganga. So जितनी भी Ganga की tributaries है, Allahabad से mix होना शुरू होती है and Patna तक tributaries ही बनती रहती है main rivers की, because water divides absent है. Fine? Getting it? So where was? Water divides reduce in dimension, and valleys become almost flat. Water divides reduce in dimension and valleys become almost flat. Valleys become almost flat with concave slopes. With concave slopes. Underline the word concave slopes. Why concave slopes? Can you see how the concave slope is being formed? यहाँ पे convex था slope and then it has becoming concave. It is becoming concave. It is becoming concave. Concave. सिर्फ convex बचा है in the Moor and Knox. क्यों concave? Sediments है, पानी लेके जा रहा है. तो जब आप गड्ढा खोदते हो तो concave या convex? Concave. Right? Always understand these theories in simple language. Exam में reproduce करो सिर्फ keywords. You will get the marks. Exact, अगर समझ में नहीं आओगे और रटना है theory, फिर नहीं समझ में आएगी ये theory. Fine? कौन से keywords लेने हैं. Next point. Flood plains are vast. Comma. Meandering increases to give rise to Oxbow lakes. I guess you know what is Oxbow lake. To give rise to Oxbow lakes. See, straight hai river, speed decrease hua, it has started to meander. Speed further decrease hua, it will meander more, and ultimately the two meanders will join each other. So next time jab pani aayega, water will take the shortest distance. So yahan pe water will start flowing straight. As it starts flowing straight, ye dheere dheere cut ho jayega aur lake aise banega. This lake is Oxbow Lake. Forming Oxbow Lake. Comma or full stop. River becomes highly braided. River becomes highly braided. And the last point,
the whole surface is transformed into the whole surface is transformed into flat, featureless peneplain having residual hills. Having residual hills. Residual मतलब जो बच गया, जो रह गया. Having residual hills known as Monadnock. क्यों नाम दिया उसने Monadnock? Monadnock क्यों? क्योंकि उसके यूनिवर्सिटी के पास ये माउंटेन का नाम था माउंट Monadnock, नथिंग एल्स. सो इट इज नो टेक्निकल. उसने नाम दे दिया थियरी में Monadnock, माउंट Monadnock ऐसे बना है. फाइन, ये है थियरी डेविस की. अंडरस्टूड? इफ यू अंडरस्टूड डेविस, थिंक समझ में आएगा. अगर पेंग समझ में आया तो किंग. किंग कुछ भी नहीं है. अब देखो, पेंग इज डिफिकल्ट ओनली बिकॉज ऑफ हिज वर्ड्स, अदरवाइज पेंग इज वेरी इजी. वो कहेगा ऐसे बकवास है ये सब डेविस, ऐसा कुछ नहीं होता. ओल्ड मैच्योर स्टेज. कोई भी लैंडफॉर्म इज एन आउटकम ऑफ एंडोजेनेटिक एक्सोजेनेटिक प्रोसेस. डेविस ने भी कहा था, पेंग ने भी कहा था, बट पेंग कहेगा अनलाइक डेविस, एंडोजेनेटिक प्रोसेस जो अपलिफ्टमेंट है, इट डज नॉट स्टॉप. It will go on simultaneously. In the stage one, सिर्फ आपको क्या याद रखना है, वो spellings. Fine? In the stage one, या even if you don't remember the spellings, write in English. The stage one is waxing stage. मतलब landform की height is increasing. Endogenetic processes are more dominant, therefore landform का height increases, and इसलिए river will engage in vertical erosion. Erosion की वही बात करेगा वो. वर्टिकल इरोजन होने वाला है. इन द स्टेज टू, जैसे धीरे धीरे एंडोजेनेटिक प्रोसेसेस विल डिक्रीज, कभी कभी एंडोजेनेटिक प्रोसेस होगा, दैट एंडोजेनेटिक प्रोसेसेस विल बी, यहां पे कंटिन्यूअस अपलिफ्टमेंट हो रहा है इन द स्टेज वन ऑफ पेंग. आई एम टेलिंग यू पेंग की थियरी विद द सेम डायग्राम. फाइन, अंडरस्टूड? स्टेज वन में एंडोजेनेटिक प्रोसेसेस डोमिनेंट, इसलिए हाइट ऑफ द लैंडफॉर्म्स इज ग्रेटर. In the stage 2, endogenetic process are decreasing. So stage 2, वो तीन और stages में divide करता है with the German words. इसलिए theory difficult है. But पहले इसमें endogenetic process धीरे धीरे slow हो रहे. And in the stage 2, what is happening is endogenetic processes are so slow. कभी कभी there is sudden endogenetic process, but most of the endogenetic process are stopped. Reality देखो. Indian plate is going below the Eurasian plate. Yes, it has went below the Eurasian plate. Kabhi to at a faster rate we have Himalayas. Abhi Indian plate does not go continuously below the Eurasian plate. Kabhi kabhi jata hai wo niche. Aur jab jata hai, to India has earthquake. So who is more nearer to the reality? Peng. In the stage 2, sometimes there are endogenetic processes, but exogenetic processes are also present. Stage 1 may be present hai. Now the कभी कभी इंडिया नीचे जाने से 5 सेंटीमीटर से हिमालय की हाइट बढ़ती है, बट वैसे एक्सोजेनेटिक प्रोसेसेस आर डोमिनेटिंग. सो स्टेज 2 में यू शेप्ड वैलीज, वो भी यही कहेगा. एंड इन द स्टेज 3, व्हेन आइसोस्टेटिक एडजस्टमेंट हैज स्टॉप्ड, देयर इज नो एंडोजेनेटिक प्रोसेसेस, विच विल डोमिनेट स्टेज, दैट इज ओनली एक्सोजेनेटिक प्रोसेस, एंड दस द लैंडफॉर्म्स विल बी रिड्यूस्ड इन हाइट टू गिव राइज टू, अब देखो जर्मन है, not peneplain but endrum, which will have hills, not Monadnock but Inselberg. This is Peng. Comparison between Davis and Peng. Peng gave no importance to time. He says it's all dependent upon the ratio of endogenetic and exogenetic processes.
गो होम लुक एट योर जीएस का क्वेश्चन इन 2010 के आसपास, आई एग्जैक्टली फॉरगॉट द ईयर. लैंडफॉर्म इज एन आउटकम ऑफ फाइट बिटवीन एंडोजेनेटिक एंड एक्सोजेनेटिक प्रोसेसेस. एक्सप्लेन किसका थियरी पीछा है इन द सिंपल लैंग्वेज. पेंक. फाइन. ऑब्वियसली अब ज्योग्राफी ऑप्शनल वाले ये सब डायग्राम नहीं बनाना है, एंड्रम वो सब नहीं लिखना है, आपको सिंपल वर्ड्स में लिखना है व्हाट पेंक सेड. फाइन. सो विल मीट टुमारो देन. अंडरस्टूड डेविस.